while both must be kept in the flight mode or switched off mode at this time. Thank you. दोस्तों फ़्लाइट टेक ऑफ करने से पहले रनवे पे चलती है, कुछ दूर तक चलती है, उसके बाद ही टेक ऑफ करती है। और कैप्टन भी इंस्ट्रक्शन देता है और उसके बाद ही फ़्लाइट टेक ऑफ करता है। Captain speaking from the flight deck. My colleague Surendra. Second in command flight sector. Cabin we have cabins provided Nirmala, assisted by Rizia, retired to jet family. Almost come to jet flight 64 ATR 100 service to Hyderabad. Presently we tracking for active runway takeoff and runway Pushpa. The runway northwestern direction after getting airborne will be turning right and northerly track towards Hyderabad and plan to cruise about 15,000 feet above sea level. Weather-wise, a little bit of monsoon clouding and monsoon have been very active towards Hyderabad area. And we'll update you once in contact with Hyderabad, the latest weather. And your experience for to look after safety and comfort, please cooperate. Have a good night. Railway stations, what you please. दोस्तों मैं ये वीडियो इसलिए शूट किया हूँ दोस्तों, सबसे ज़्यादा फ़्लाइट में मज़ा टेक ऑफ और लैंडिंग के टाइम ही मज़ा आता है। ऑन दी स्काई जब हम स्काई में रहते हैं तब कोई मज़ा नहीं आता, तब बस सीन देखने में अच्छा लगता है। बट हमें सबसे मज़ा टेक ऑफ करने में देखने में मज़ा आता है। तो बस थोड़ी ही देर में हम लोग अब हमारा जो फ़्लाइट है अभी हाई स्पीड में अभी चलेगी और तुरंत ही अभी हमारा फ़्लाइट टेक ऑफ करेगी। देखिए दोस्तों कैसे टेक ऑफ करती है। और हाँ दोस्तों, जिन महिलाओं को थोड़ा डर लगता है फ़्लाइट में जर्नी करने के लिए, वे विंडो सीट में ना बैठे और बच्चों को खासकर विंडो से दूर रखें। और अगर और भी ज़्यादा अगर प्रॉब्लम है तो आप अपना मोबाइल का हेडफोन यूज करें और मूवी या गाना सुनें। और ये देखिए दोस्तों, हम लोग फाइनली सेफली हम लोग टेक ऑफ कर दिए हैं और यहाँ से अब नज़ारा देखने का स्टार्ट कीजिए दोस्तों। अब यहाँ से नीचे का नज़ारा देखिए, बहुत ही शानदार ज़बरदस्त लुकिंग लगता है दोस्तों, बहुत ही मज़ा आता है नीचे देखने में। धीरे धीरे दोस्तों हम लोग अच्छे खासे हाइट पे फ्लाई करेंगे और जब ऊपर से नीचे देखेंगे बाय विंडो तब हमें नीचे का कुछ सीन नहीं दिखेगा दोस्तों। और क्योंकि हम बादलों के ऊपर फ्लाई करने लगेंगे तो सिर्फ नीचे हमें बादल ही बादल दिखेंगे और जो वाइट रहेंगे एकदम लाइक मिल्क, लाइक सोप झाग जो होता है, जो साबुन सर्फ का जो झाग होता है वाइट वैसे झाग टाइप का रहेगा।
और हमें नीचे का कुछ भी नहीं दिखेगा, क्योंकि हम लोग बहुत ही अच्छे खासे हाइट पे चले जाएंगे। तो देखिए दोस्तों, सीन कितने अच्छे लगते हैं। और हाँ दोस्तों, जब ड्यूरिंग लैंडिंग और टेक ऑफ हमें सुरक्षा पेटी जो बेल्ट होते हैं वो हमें हमारे कमर में बांधना पड़ता है सेफ्टी के लिए। और उसके बाद बीच बीच में एयर होस्टेस जो होती हैं वो हमें इंस्ट्रक्शन देते रहती है फॉर सेफ्टी के लिए। और हमें बीच में जब भी प्यास लगे तो एयर होस्टेस को कह सकते हैं पानी के लिए, तो हमें पानी प्रोवाइड करती है। बाथरूम भी जा सकते हैं। और मोबाइल जब हम लोग ऊपर चले जाते हैं और फ्लाई करने लगता है तो उस टाइम में हम लोग मोबाइल अपना यूज़ कर सकते हैं, वीडियो देख सकते हैं, गाने सुन सकते हैं। दोस्तों, ड्यूरिंग इन द फ्लाइट जब भी हमें कोई प्रॉब्लम या समस्या होती है तो हमारे सीट के ऊपर में अलार्म बेल रहता है, तो उसको अलार्म बजा के हम एयर होस्टेस को बुला सकते हैं और अपनी समस्या उनको कह सकते हैं और वो हमारी समस्या को हल करते हैं दोस्तों। और देखिए दोस्तों, हम लोग धीरे धीरे बादलों के ऊपर जाने लगे हैं और यहाँ से देखिए दोस्तों नज़ारा कितना ही सुंदर, कितना ही शानदार नज़ारा है दोस्तों। जब हम नीचे देखेंगे बाय विंडो तो सिर्फ़ और सिर्फ हमें बादल ही दिखेंगे दोस्तों। और बादल चलती अवस्था में रहता है दोस्तों, जैसे बादल उड़ते रहता है, चलते रहता है, लाइक मिल्क जैसा है, वाइट सर्फ साबुन का झाग टाइप का दिखता है दोस्तों। तो बहुत ही अच्छा लगता है, बहुत ही मज़ा आता है ऐसे सीन देखने में दोस्तों। Good evening, ladies and gentlemen. This is the captain speaking from flight deck. We are cruising at 15,000 feet above Peninsula and we've got a little bit of monsoon clouding way. Life trying to avoid as much possible, but certain patches we had to penetrate. We got a mild bumping as the diesel sequence has come up. And we got the latest weather at Shamshabad, temperature of 25 degrees centigrade. The runway is 27. In a short while from now, we're going to come and descend into Hyderabad. And expected touchdown time is 30 minutes past 6 this evening. Another 5 to 7 minutes expected to be in stand.
And I'm sure cruise calling comfort. Have a pleasant stay at Hyderabad. Thank you for choosing Project. Have a pleasant stay.